हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। ठंडे का मौसम है और अक्सर सभी को कफ कोल्ड लगा ही रहता है। और अगर हम मार्केट से दवाई ना लेके घर में ही कुछ बनाएं तो बड़ा अच्छा है ना। पिछले कई सालों से ये बनाती आ रही हूँ और ठंड के मौसम में तो ज़रूर ही बनाती हूँ इसे। अगर आपको कफ है, कोल्ड है, परेशान है तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। बहुत ही कम सामान से और बहुत जल्दी बन जाने वाला और बहुत ही असरदार। एक बार अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि बार बार आप इसे ही बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या लिया है। ये काली मिर्च है और ये लौंग है और ये है अदरक और इसी के साथ ये है शहद। अदरक को अच्छे से मैंने कद्दूकस कर लिया था और ये इसका रस मैंने निकाल लिया। और अब ये काली मिर्च का मैं इस तरीके से पाउडर बना के रखती हूँ और इसमें से 1 चम्मच काली मिर्च में डाल लूँगी। और इसके बाद ये है लौंग और लौंग का पाउडर भी मैं बना के रखती हूँ, ये है। और इसमें से मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच लिया है लौंग, 1 चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच लौंग और करीब 2 से 3 चम्मच निकल गया था अदरक का रस। और उसके बाद है ये शहद, एकदम प्योर यहाँ घर का बना हुआ शहद है ये। इस तरीके से हम अपना शीशी दे देते हैं तो यहाँ से तुरंत ताज़ा शहद बना के हमें यहाँ मिल जाता है। आप किसी भी कंपनी का शहद ले सकते हैं। और इसमें करीब 2 चम्मच मैंने मिला लिया शहद। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको पता ही है इसमें जितनी सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं सभी फ़ायदेमंद हैं, गुणकारी हैं। हाँ, ये सर्दियों में ही लेना चाहिए, गर्मियों में थोड़ा इसकी तासीर गर्म हो जाएगी तो सर्दियों में ये ज़्यादा फ़ायदा करता है। और इसको 2-3 साल के बच्चों को नहीं दिया जाता क्योंकि इसकी जो लौंग है और जो इसमें काली मिर्च है उसकी तासीर काफ़ी गर्म रहती है और वो जो बच्चों के पेट में जलन कर सकती है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर कितने अच्छे से ये मिक्स हो गया है। बहुत थोड़ी सी मात्रा, ये देखिए आप, इतना सा ही लेना है, ये काफ़ी है। घर में बनी हुई चीज़ें फ़ायदेमंद करती हैं और इस तरीके से कफ़ है, कोल्ड है तो आप ये बना के रख सकते हैं, दवाई का काम करेगा ये। हमारे यहाँ उत्तराखंड में तो बहुत ठंड पड़ती है और कफ़ और कोल्ड तो होता ही है, समझ लीजिए। और अपना बचाव अपने हाथ में ही है। इस तरीके से घर में ही आप अगर कुछ दवाइयाँ बना लें तो फ़ायदेमंद रहती हैं ये। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो? अगर आपको ज़रा भी फ़ायदेमंद लगा है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, टाटा, बाय बाय।